जय श्री राम। बोलिए पवन सुत हनुमान जी महाराज की जय। रामचंद्र भगवान की जय। रामायण मैया की जय। दोहा नंबर 10 बालकांड। प्रिय लागहि अति सबहि ममे, बनित राम जस संग। दारु विचारु की करय को, बंदे मलय प्रसंग। श्री राम जी के यश के संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र चंदन बनकर बंदनीय हो जाता है, फिर क्या कोई काठ की तुच्छता पर विचार करता है। श्याम सुरभि पय बिसद अति, गुणद करहे सब पान। गिरा ग्राम सिय राम जसे, गावहे सुनहे सुजान। श्यामा गो काली होने पर भी उसका दूध उज्जवल है और बहुत ही गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गवारू भाषा में होने पर भी श्री सीताराम जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े ही चाव से गाते और सुनते। मनि मानिक मकुता छवि जैसी, अह गिर गज सिर सोना तैसी। नृप किरीट तरुणी तनु पाई, लहै सकल शोभा अधिकाई। मणि माणिक और मोती की जैसी सुंदर छवि है, वह सांप, पर्वत और हाथी के मस्तक पर वैसे ही शोभा नहीं पाती। राजा के मुकुट और नवयुवती स्त्री के शरीर को पाकर भी ये सब अधिक शोभा को प्राप्त होते हैं। ते सहे सुकबि कबिते बुध कहीं, उपजहि अनत अनत छवि लहीं। भगत हेतु विधि भवन बिहारी, सुमिरत सारथ आवत धाई। इसी तरह बुद्धिमान लोग कहते हैं कि सुख भी, कविता भी उत्पन्न और कहीं होती है और शोभा अन्यत्र कहीं पाई जाती है। अर्थात कवि की वाणी से उत्पन्न हुई कविता वहां शोभा पाती है जहां उसका विचार प्रचार तथा उसमें कथित आदर्श का ग्रहण और अनुसरण होता है। कविता के स्मरण करते ही उसकी भक्ति के कारण सरस्वती जी ब्रह्मलोक को छोड़कर दौड़ी आती हैं। रामचरित सर बिन अहबाए, सो श्रम जाए न कोटि उपाय। कवि को विद्यस हृदय विचारी, गावहि हरि जैसे कलमल हरि। सरस्वती जी की दौड़ी आने की वह थकावट रामचरित रूपी सरोवर में उन्हें नहलाए बिना दूसरे करोड़ों उपायों से भी दूर नहीं होती। कवि और पंडित अपने हृदय में ऐसा विचार कर कलयुग के पापों को हरने वाले श्री हरि के यश का ही गान करते हैं। कीन प्राकृत जन गुण गाना, सिर धुन गिरा लगते पछताना। हृदय सिंधु मति सीप समाना, स्वाति शारदा कहें सुजाना। संसारी मनुष्यों का गुणगान करने से सरस्वती जी सिर धुन कर पछताने लगती हैं कि मैं क्यों इसके बुलाने पर आई। बुद्धिमान लोग हृदय को समुद्र, बुद्धि को सीप और सरस्वती जी को स्वाति नक्षत्र के समान कहते हैं। जो बरसाए बरे बारे विचारू, हो है कबित मुकु
तामनि चारु। इसमें यदि श्रेष्ठ विचार रूपी जल बरसता है तो मुक्तामणि के समान सुंदर कविता होती है।